और साथ ही साथ ये जो अमीर मराठों की जो है, ये सत्ता में रह चुके हैं कई साल सत्ता में रह चुके हैं लेकिन कई साल सत्ता में रहने के बाद भी ये जो गरीब मराठा है उसकी तरफ उन्होंने ध्यान नहीं दिया और उनकी परिस्थिति हर साल बदतर हो गई ऐसी एक परिस्थिति है आज जयराम की पार्टी में उनका आंदोलन कर रहे हैं ऐसी एक परिस्थिति है वो अपने भूमिका पर अड़े हुए हैं और किसी के नेता जो है वो अपने आप भूमिका से अड़े हुए हैं जो बीच में ऑल पार्टी मीटिंग हुई उस ऑल पार्टी मीटिंग में वंचित बहुजन आघाड़ी के माध्यम से मुख्यमंत्री से हम लोग ने विनती की कि आप जो है जितने भी राजनीतिक दल है राजनीतिक दल को सरकार की ओर से पर्सनल एक लेटर लिख लीजिए और उसमें उनको विनती कर दीजिए कि ये जो जनांगे पार्टी की जो मांग है कि मराठों को ओबीसी के कोटा में से आरक्षण मिलना चाहिए और दूसरा ये जो सगे सोयरे इनको भी मिलना चाहिए ये मांग जो है इन पर इनकी क्या राय है और क्या सुझाव मैं उम्मीद करता हूँ कि मुख्यमंत्री जो है जो तो मीटिंग में तय हुआ ये लेटर लिखेंगे और इन पार्टियों की जो राय है वो तो सरकार के पास आए मैं समझता हूं कि शांति लाने के लिए राजनीतिक दलों ने अपनी भूमिका स्पष्ट करना जरूरी है समाज के जनक और उसी परिस्थिति को आगे ले जाने के लिए ये हम लोग ने आंदोलन रखा हुआ है इस आंदोलन की जो मांग है ओबीसी का आरक्षण बढ़ना चाहिए उसके किसी का और समाज के लोगों को उसको इम्प्रूव नहीं करना चाहिए दूसरा जो तो है जिस तरह सी एस की स्कॉलरशिप है उसमें विद्यार्थियों के भी लागू होना चाहिए जो है, है वो कि इन प्रमोशन। और तीनों को लागू होना चाहिए चौथी मांग जो है तो ये जो पचपन लाख सर्टिफिकेट इशू किया हम लोगों का कहना है कि पचपन लाख लोगों में से कई लोग ऐसे कह रहे हैं कि हमने अर्जी भी नहीं दी लेकिन का तो मैं ये चलता हूं कि जिस जल्दी से सरकार ने किया है इसलिए उन्होंने सही ढंग से उसको जांच, जांच नहीं की है ना वो जांच करना चाह, चाहते इसलिए जो पचपन लाख का सर्टिफिकेट इश्यू किया है ये रद्द होना चाहिए चौथी बात हम लोग जो पब्लिक मीटिंग में कहने वाले हैं वो तो यही है कि ओबीसी के हाथ में सत्ता दे दो ये अमीर मराठा गरीब मराठा को सत्ता नहीं देगा सत्ता में आने के बाद ये जो गरीब मराठा है उसका आदमियों उसका आरक्षण की जो खादी है वो अलग से बनाई जाएगी लेकिन सही भाव से होगी इसका आश्वासन हम लोग जो है वो तो गरीब मराठाओं को देने जा रहे हैं अक्षय थी? सर, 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 सर। को लेकर चर्चा हम लोग ने पहले नहीं कहा था, है, था कि जो है वो अवसरवादी पार्टी है उनका मतलब निकल गया तो उन्होंने जिन ओ में पिछले लोकसभा में चिताने का काम किया और जब ओबीसी का बात आई सत्ता में जाने की तो हाथ खींच के अलग से हो गए ओबीसी का कहना है कि ऐसे लोगों के साथ में हम लोग में गाना दीजिए मुस्लिम समाज के साथ में सीधा रिश्ता जिस्त, रिश्ता बना लीजिए और मुसलमानों के साथ में बैठ के अपन सत्य की भागीदारी और हिस्सेदारी करेंगे पार्टी के अंदर जो ओबीसी है उनका ये राय में हम चलेगा जहां तक अजित पवार का गठ है वो अभी भी बीजेपी के साथ में है वो जब तक उस गठबंधन से बाहर नहीं निकलता तब तक गठबंधन की बात नहीं हो सकती हम लोग इतना ही अजित पवार को आश्वासन देंगे वो अगर बाहर निकलते हैं तो उनकी राजनीति स्टेबलाइज करने में हम लोग मदद करेंगे सर कोई भी पार्टी आरक्षण के लिए यात्रा नहीं निकाल रही है लेकिन शांति के लिए शांति होना चाहिए इसलिए क्योंकि दोनों तरफ से मैं ही आ, एक ऐसा व्यक्ति हूँ जो एक्सेप्टेबल हो दोनों को लगता है कि मैं राजनीति हमेशा नहीं करता हूँ ना दोनों को इस्तेमाल करने की बात मैं कभी करता इसलिए दोनों का विश्वास है और इसलिए इस विश्वास को रखते हुए अब लोग यात्रा निकालिए ताकि लोगों के सामने सही बात जाए और सही वक्त पर जाए ताकि दंगे की जो परिस्थिति है उसको हम लोग कंट्रोल में ला सके जो सरकार कर, दोनों की कोशिश कर रही मैं सरकार की बात ही करूंगा लेकिन सरकार के साथ साथ कई राजनीतिक दल है कि उनकी भी मंशा हुई है ये दोनों एक दूसरे के सामने आ जाए

या सगळ्या परिस्थितीचा फायदा या विधानसभा निवडणुकीत नेमकं कुणाला होईल असं तुम्हाला वाटत म्हणालो की ओबीसीचा आपण घरला आगीचा जो आज आपण असा मराठ्यांचा धरला तो ही आगीचा आहे पुढचा जास्ती কিকব঺চে মকষেছা ছাইডিযা হাইডাকষেক� banks starreday pan ক�metzযাকষাইডাক্যাকষে্যাড়ারাগের Dios ণনের Zumমাযেয। কtsাক্য JERRY হাকথে छोड़ा है घर्षण है सम्राष्ट्रीय संभाजी राजे सर संभाजी राजे लोग संभाजी राजे त्यांनी जे काही संभाजी महाराजांचं शहू महाराजांचं ऐकलेलं आहे त्याच्यामध्ये परंतु त्याच्यामधला मी एवढं सांगू शकतो की आणि आमचे कार्यकर्ते इंडिया महाराष्ट्र तिथे गेले होते त्यांच्याबद्दल चीन गेले होते त्यांचा जो रिपोर्ट आलेला आहे तो रिपोर्ट असं साधन त्याच आम्हाला ऑल्टरनेटिव्ह द्या आता त्याच्यामध्ये भारतामार्फत समाजी पिढीमार्फत राजकारण केल्या जातात मशी तिच्या विरोधात ठीक है तो ये हिंदी में हिंदी में लो इंडिकेटर दिस सेक्टर से जितना मंजूरी लगने प्रोजेक्ट पर एग्जांपल की में कर रही잖아 हम एक क्षेत्र गया तो पेट्रोलिक कार्य करते मीडिया मागणी पर वाले एक सारा वीर तो छत्रपाल देताना मैं ऐसा बोलतो की पूजा बढ़ोतरी है ये सॉरी बोलले पूजा के करता है

आता त्यांनी काही घोटाळा केला असेल असं देऊन त्यांच्या कार्य कुठली इन्क्वायरी नाही आहे त्याच्यामध्ये तिचे आईने पोलिसांची वाहन गैर केली पोलिसांनी कारवाई करायची आज त्या सुद्धा प्रेस घेतली आणि त्यांनी सांगितलं की आम्ही जर काही चुका केली असतील तर आमच्या विरोधात कारवाई करणार प्रेस ट्रायल का <laughs> प्रेस फारफड ट्रायल आणि आमची सुद्धा लोक आहे तुम्ही त्याला दोषी करा त्याच्यामध्ये आता तिन्ही चार पाच रिपोर्ट कधी जातो तुम्ही असाल ते कलेक्टरला विचार ना तो आज का रिपोर्ट पाठवला चार महिने अगोदर नाही पाठवला आता असा सेम आय स्टिंग <laughs> सर विशालगढ़ वाला जो मामला है वो हम भी नहीं रखते जी जहाँ तक मैं समझता हूँ कि अब दोनों में दोनों के अंतर नहीं है दोनों के स्टेटमेंट्स में मैंने भर भी दिया उसका ध्यान भी किया है विशालगढ़ दोनों भी बचाना चाहते हैं और अलग तरीका है एक बातचीत का तरीका दूसरा हाईलाइट करने का तरीका है लेकिन मैं समझता हूं कि रुपैर के एक बजे तक वहां पर शादी के एक बजे के बाद में हम लोग को रिपोर्ट आई है हमारे कार्यकर्ताओं के माध्यम से ये जो सामाजिक भेड़े है उनकी जो आर्मी है जिसको धारण कर... ये घर पर चले गए और मार्केट करना उन्होंने लोगों ने शोक दियाड़ करना शुक्र दिया सरकार से हम कहते हैं कि मार्केट मार्केट और तोड़फोड़ तोड़ कर आम आदमी का अधिकार नहीं है ना उसके पास कोई रूल है इसकी जांच होनी चाहिए वहां जो रहने वाले हैं

उसमें सेटलमेंट करने के लिए लोगों को मदद करने के लिए तैयार है और घर भी बचेगा और वहाँ के लोगों का रोजी रोटी जो है वो भी जिस तरह से बताया जा रहा था ये उन्नीस सौ नब्बे में जो है इसरो नेशनल मोन्यूमेंट अनाउंस किया था लेकिन ये जो है उन्नीस सौ नब्बे के पहले के है लेकिन अब जो है वो सियासती राजनीति करवाने की कुछ बात हो रही है मैं उसका नहीं करना चाहता लेकिन मुस्लिम समाज से इतना ही कहूंगा कि वो शांति रखे और जितने आंदोलन की बात कर रहे हैं उनसे पहले कहिए कि वहां जाके वो अपने आंखों से देखे उनसे बात करे उनसे परमिशन लेके हम लोग आंदोलन करेगा और फिर आंदोलन